तेज दिमाग वाले ही इन आवाजों को गैस कर सकते हैं। पुष्पराज, मैं झुकेगा नहीं साला। तो बताइए ये किसकी आवाज थी? ये अल्लू अर्जुन की आवाज थी। जिसने पहचान लिया सिर्फ वही लाइक करेगा। अब इस आवाज को भी पहचान कर दिखाओ। कचरे ने नया सोफा ले लिया क्या? बोल जा बब्बा की। तो बताओ ये किसकी आवाज थी? ये अमन शर्मा की आवाज थी। जिसने एक बार में ही पहचान लिया, सिर्फ वही सब्सक्राइब का बटन